नहीं तो कभी कभी ऐसी जीवन में परिस्थितियां आती कि भजन करने वाले को इतना पीड़ा, इतना कष्ट, ऐसी परिस्थिति आपको देखने को मिलेगी। पाप करने वाला बड़ा कार में चल रहा है, उन्नति में है, और एक सही ढंग से चल रहा है, तो उसके ऊपर इतनी विपत्तियां हैं, तो आपको फिर परिणाम में संशय हो जाएगा, क्या भक्त को ऐसा कष्ट मिलता है? पापियों को तो देखो जुकाम भी नहीं हो रहा, और भक्तों को ऐसा कष्ट। तो ये भ्रम मत करना, भक्तों का आखिरी हिसाब किताब हो रहा है, और वो अपने मालिक के पास जाके रहेंगे। ये बार बार जन्मेंगे, मरेंगे, ये बार बार दुख भोगेंगे, उनका आखिरी हिसाब।